हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हम लेके आई खांसी जुकाम और कफ के लिए, जो काफ़ी पुरानी खांसी हो चाहे जुकाम हो, उसके लिए हम आज बनाएंगे आयुर्वेदिक दवाई। आयुर्वेदिक दवा में हमने अदरक ले लिया है और यहाँ रख लेंगे। गैस को कर लेंगे ऑन। इसे भून लेंगे। अदरक हमारा भून चुका है। गैस को कर लेंगे ऑफ। इसे पानी से नहीं धोएंगे। जो पानी से धोएंगे हम तो इसका जो स्वाद है, जो भुना हुआ टेस्ट है, वो बिल्कुल हो जाएगा खराब। तो इस तरह से हम इसका छिलका उतार लेंगे, जो भी कालापन है इसका उतार लेंगे। अदरक को हमने छील लिया है, हम कपड़े से इसे पोंछ लेंगे। जो भी कालापन है इसका वो हट जाएगा। पानी से इसे बिल्कुल नहीं धोना है। अब इसे कट कर लेंगे। इसे मिक्सी के जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। अदरक को हमने बारीक करके पीस लिया है, इसे साइड में रख लेंगे। यहाँ ले लेंगे पैन, ऑन कर लेंगे। 200 ग्राम गुड़, यहाँ हम ले लेंगे हनी, एक चम्मच डाल दिया हमने हनी। आधा चम्मच हमारे पास है हल्दी पाउडर। आधा चम्मच ऐड कर लेंगे काला नमक। सभी को मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी डाल देंगे यहाँ काली मिर्च पाउडर। गैस को लो मीडियम में किया है और लो मीडियम में इसे हम मेल्ट होने देंगे। गुड़ हो गया है मेल्ट अच्छे से। अब इसमें डाल देंगे अदरक का पेस्ट। पानी हमने बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। कुछ बूंदे हमने इसमें डाल दिए हैं, देख लेंगे। तो जिंजर कैंडी की रेसिपी हो गई है हमारी पूरी। यहाँ हम गैस को ऑफ कर लेंगे। इसे एक बटर पेपर लेंगे, उसमें हम इसकी बना लेंगे कैंडी। यहाँ ले लिया है हमने बटर पेपर, इसे ग्रीस कर लेंगे।
और ये भी हमारा हल्का सा गाढ़ा हो चुका है। इसकी हम कंडियाँ बना लेंगे, थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। इसे ठंडा होने देंगे, दिखाते हैं फिर हमारी कैंडी कैसी बनती है। जिंजर कैंडी हमारी बनके हो गई है रेडी, इसे निकाल लेंगे। कैंडी हमारी निकल चुकी है। इन्हें आप टॉफी की तरह कागज़ में लपेट के या बटर पेपर में लपेट सकते हो। और मैं इसे डाल दूँगी एक जार में। इस तरह से जार में भर के रख देंगे। जब भी हमें खांसी जुकाम कफ आदि हो तो हम एक एक गोली इसमें से ले सकते हैं। ये गोली बहुत फ़ायदेमंद है। बच्चे हमारे काढ़ा नहीं पी सकते हैं, जैसे अजवाइन का है, अदरक का है, लौंग, काली मिर्च का, तो बच्चे नहीं पीते हैं। तो ये गोली आप बना सकते हो, इसे बच्चे भी आसानी से खा सकते हैं। इसका हमने कसैलापन निकालने के लिए हनी ऐड किया और गुड़ ऐड किया था। तो बनाना बहुत आसान है, 1-2 घंटे में ये रेडी हो जाती हैं। जम जाती हैं तो ये अपने आप उखड़ जाती हैं। तो बटर पेपर में मैंने इन्हें बनाया था।